स्वागत है हमारे YouTube चैनल क्रेजी माइंड में। तो आज हम बताएंगे कि डीसी मोटर को कैसे रिपेयर किया जाए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। डीसी मोटर है, मैं दिखाना चाहूँगा। ये दोनों पॉइंट टूट गया तो अब ये चलने के लायक नहीं है। तो अब हम इसे ठीक करके बताएंगे। तो देख सकते हैं डीसी मोटर है। तो अब हम इसे ओपन करेंगे। तो ये यहाँ पे लॉक करेंगे, तो ऊपर करेंगे और इस साइड भी वही ऐसे करेंगे तो ये खुल जाएगा। देख सकते हैं कितनी आसानी तरीके से खुल गए। इसको ऐसे करके खोलेंगे। देख सकते हैं कुछ है चल सकता है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए और